इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कमर दर्द, गर्दन दर्द, साइटिका और पूरी बॉडी का एडजस्टमेंट जो कि परफॉर्म किया गया है बहुत ही ट्रेंड डॉक्टर के द्वारा। इस तकनीक से पुराने दर्द का इलाज किया जा सकता है जो कि बहुत ही इफेक्टिव है। वेलकम ऑन द चैनल द क्रैक पैक। अप अहेड वी हैव डॉक्टर पंकज चौधरी। हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर पंकज, स्पाइन कायरोप्रैक्टिक। आज हम कायरोप्रैक्टिक सेशन करेंगे मैडम का। मैडम आपका नाम बताएं प्लीज़। Hello, my name is Amisha. I started having pain 2 weeks ago. बहुत ज़्यादा पेन था उस टाइम। ग्रेजुअली पेन ज़्यादा बढ़ने लग गया था। उठना बैठने में बहुत ज़्यादा पेन था। फिर तो अपन गैप नहीं करेंगे, हैं? रिलैक्स कीजिए। ओके, कीजिए। परफेक्ट। टेक डीप ब्रीथ, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, breathe in, breathe out। ओके, आप टर्न कर लीजिए लेफ्ट साइड। हाँ, यस, या ओके, yes, relax, relax, okay, relax, relax, okay। मेरी तरफ टर्न कर लीजिए आप। फाइन, रिलैक्स। एक पैर आगे ले लीजिए। यस, रिलैक्स। 1 सेकेंड, इस हाथ को थोड़ा सा आगे लाइए। परफेक्ट। या न्यूज़ छोड़िए, न्यूज़ छोड़िए। यस, यस, ओके। उस तरफ टर्न कीजिए। एक पैर को आगे कर लीजिए। ठीक है, ओके, और आगे लीजिए थोड़ा सा। परफेक्ट। दोनों हैंड को क्लैस्प कीजिए। फाइन, हाथ निकालिए। यस, रिलैक्स। न्यूज़ छोड़िए, न्यूज़ छोड़िए, न्यूज़ छोड़िए, न्यूज़ छोड़िए, न्यूज़ छोड़िए। ओके, परफेक्ट। ओके, फाइन, रिलैक्स। ओके, पैर स्ट्रेट कीजिए। परफेक्ट, परफेक्ट। रिलैक्स कीजिए। ओके, फाइन, रिलैक्स कीजिए। ओके, फाइन। आप बैठिए। एल्बो इधर कीजिए, ये कीजिए, रिलैक्स कीजिए। ओके, इस वाले को फोल्ड कीजिए। ओके, रिलैक्स। इसको लूज कीजिए। ओके, रिलैक्स। आप क्रॉस लेग ले लीजिए, वन लेग इस तरफ। ओके, फाइन, यस। हैंड्स को पीछे ले लीजिए ऊपर। यस, रिलैक्स। इस तरफ आइए, इस तरफ आइए, इस तरफ आइए, इस तरफ आइए। ओके, फाइन, रिलैक्स। इस तरफ आइए, इस तरफ आइए। हाँ, हैंड्स को दोनों को क्लास्प कर लीजिए आप। परफेक्ट। रिलैक्स कीजिए, रिलैक्स कीजिए। रिलैक्स, लूज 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 लूज। परफेक्ट, रिलैक्स।
थोड़ा सा मोबिलाइज कर लेते हैं, रिलैक्स कर लेते हैं मसल्स को। ये पेन है, ये वाला पेन है ना? थोड़ा सा डीकम्प्रेस कर लेते हैं स्पाइन। रिलैक्स छोड़िए बॉडी को। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, गुड। ब्रीद इन, ब्रीद आउट, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ओके, breathe in, breathe out. You have the crack. Breathe in, breathe out. Okay. And pain neck में आपको ये C3, C4 and C6, C7 ये दोनों में, ठीक है? इसको एडजस्ट करो, बॉडी को रिलैक्स रखिए बिल्कुल। यस, यूज छोड़िए नेक को बिल्कुल, नहीं करना आपको। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। रिलैक्स। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। फ्रैक्चर हुआ था कभी मेरे? नहीं। गुड। I just asked. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. बॉडी को स्ट्रेच कीजिए। यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। यूज कीजिए, आप यूज कीजिए। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ठीक है, इसको यहाँ रखिए, बॉडी को रिलैक्स छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, ये वाला दीजिए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओके, सांस। बॉडी का वेट होता है ना, फ्रंट का वेट भी पुल करता है आपको। यस, खोलिए इसको, हाथ को। यस, नेक को थोड़ा सा रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए। मेरे हैंड्स को लॉक कीजिए पीछे हाथ लाके, और मेरे हैंड्स के ऊपर एल्बो को आगे की तरफ बेंड कीजिए। ओके, बॉडी को रिलैक्स रखना है, ब्रीद इन करना है, ब्रीद आउट, बॉडी को पीछे लीन करना है। छोड़िए, छोड़िए। ओके, डन डन। एक और और हाँ, ये मेरे पैर ना नीचे मुझे फील हो रहा है कि वो शिवर कर रहा है। हाँ, वो वीक है ना, मैंने उनको रिलैक्स किया। ये देखिए, ये राउंड शोल्डर्स जा चुके हैं बिकॉज ऑफ फ्रंट का वेट। इसको थोड़ा कीजिए, यहाँ लगे, ठीक है। बॉडी को रिलैक्स छोड़िए, छोड़िए बिल्कुल बॉडी को, छोड़ दीजिए। यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। खुद को खुद से हट कीजिए, यूज छोड़िए बॉडी को। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। राइट है, योर होमवर्क विल स्टार्ट। ब्रीद इन,
ब्रीद आउट। ओके, बस हल्का सा क्या करना है आपको, ऊपर जाना, ऊपर स्ट्रेच करना है, ऊपर की तरफ, ये पीछे खींचना है बॉडी को, ये वाला पीछे ऐसे लाना है, और लाइए, और लाइए, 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 और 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 लाइए। ओके, रिलैक्स। हैंड दोनों दीजिए मुझे, दीजिए, दोनों दीजिए, बाहर की तरफ खींचिए, लूज छोड़िए, खींचिए बाहर की तरफ, लूज छोड़िए, खींचिए, लूज छोड़िए, खींचिए, लूज छोड़िए, आगे की तरफ खींचिए, बॉडी को आगे खींचिए, लूज छोड़िए, बस रिलैक्स। यहाँ पे बहुत पेन। वॉक विद ट्विस्टिंग, सी ये बॉडी को स्ट्रेच करते हुए करो वॉक, एक बार सारी बॉडी को ट्विस्ट करते हुए, वेरी गुड। मुझे कुछ लग रहा है, कुछ हटा है बॉडी। हटाना ही है ना, बिल्कुल, उसके साथ करना क्या है हमें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।